अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फेलोज़, हाउ आर यू। आज मैंने आपको ये बताना है कि मेरी कैट थियो सो रही है और ये सोते सोते इतनी स्नोरिंग कर रही है, इतने खराटे ले रही है। मैं आपको सुनाता हूँ अभी इसको मैं मेरे माइक से बहुत आवाज़ कम आएगी, तो अब इसको करीब लेके जाता हूँ। ये देखें, अभी गौर करना है आपने। You